अब इधर दिखाओ, ये क्लच दबाया नीचे, क्लच दबा के फर्स्ट गियर में डाला, क्लच छोड़ दिया मैंने, गाड़ी नहीं चल रही है बिल्कुल। मैंने रेस भी दे ली, मैंने गाड़ी को सेकंड गियर में डाला, नहीं चल रही है। गाड़ी को थर्ड गियर में डाला, नहीं चल रही है। गाड़ी को फोर्थ गियर में डाल रहा हूँ, नहीं चल रही है। गाड़ी को मैंने रिवर्स गियर में डाला तो भी नहीं चल रही है। इसका क्या रीज़न है? यानी कि आपकी क्लच प्लेट स्लिप हो चुकी है, क्लच प्लेट ख़राब हो चुकी है। हम आपको दिखाते हैं क्लच प्लेट किस तरीके से रिप्लेस की जाती है। दोस्तों हमने इसकी क्लच प्लेट को रिन्यू कर दिया है, क्लच प्लेट चेंज कर दी है। अब आप देखिए, जैसे मैंने क्लच दबाया, गियर डाला, गाड़ी आगे बढ़ना शुरू हो गई है।